बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 जनवरी बुध 25 जनवरी की बहुत बड़ी मौसमी पेशन गोई बताई जा रही है जी। तैयारी कर लें, सिबेरियन हवाओं की वापसी हुई है जी। गरीब लाचार किसान हैं जिनकी अल्लाह ने फरियाद सुन ली है, वरना हम तबाही के किनारे खड़े थे और एक झटके की मार थी। लेकिन अल्लाह बेनियाज है और जब करम पे आता है तो फिर क्या से क्या हो जाता है जी। 16 जनवरी से कमज़ोर मगरबी हवाओं की पाकिस्तान में एंट्री है और 18, 19 और 20 जनवरी सिर्फ शुमाल में बर्फ़बारी मुतवक्के है और बाकी पाकिस्तान के 40% हिस्सों में बादल दिखाई देंगे। और फिर 22 जनवरी से सिबेरियन हवाएं अपना असर दिखाएंगी जी। अफ़गानिस्तान के रास्ते KPK में दाखिल होंगी और पाकिस्तान के तमाम बरानी इलाके जिसमें KPK, पंजाब, बलोचिस्तान, कश्मीर में ज़बरदस्त फ़ायदेमंद बारिशें मुतवक्के हैं जी, वक्फे से। और वक्त करीब में कोई भी हवाओं की रद्दोबदल जो है वो होने के चांसेस जो है वो मौजूद हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ये हवाएं असरअंदाज होंगी। यूरोपियन मॉडल देखने के बाद फिर अरब ममालिक में जो बारिशें दिखाई दे रही हैं और फिर जिस रास्ते से पाकिस्तान में ये हवाएं पहुंचती हैं वहाँ पर तो बिल्कुल क्लियर नज़र आ रहा है कि जी ये पाकिस्तान में इंशाअल्लाह ये हवाएं आएंगी और ख़ूब बारिशें बरसेंगी, ज़मीन की प्यास बुझेगी और किसान खुशहाल होगा तो पाकिस्तान खुशहाल होगा। अल्लाह पाकिस्तान की खैर करे जी, आमीन सुम्मा आमीन। चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें ताकि मेरी वीडियो आप तक पहुंचती रहे। अल्लाह हाफ़िज़।